शानदार शॉट और ये चौका। क्या हुआ दादाजी? बेटा देखना रेडियो टूटा तो नहीं। कुछ नहीं हुआ दादाजी। और यहाँ पे बॉल को सचिन ने उछाल दिया। हाँ, क्या हुआ? कुछ नहीं दादाजी, विज्ञापन। 6 जंबो खाओ, लंबी राहत पाओ। और ये लगा 6 फिर से पवेलियन की ओर से, और ये सचिन ने शानदार शॉट लगाया फील्डर के ऊपर से, और ये चौका। खेलने के लिए आगे बढ़े और ये चूक गए सचिन। भारत इस वक्त बहुत ही गंभीर स्थिति में है और ये शानदार चौका इंडिया मैच जीत गया। जब लंबी बातें करनी हो तब आपको चाहिए एक्स्ट्रा मेंथोल, जिंजर और हनी युक्त नया विक्स जंबो। ये दे खिचखिच से लंबी राहत। अरे चलते दादाजी। बेटा जरा न्यूज़ तो लगाते जाना।